घर में फ्रिज होने का मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो भी खाना बचे उसे फ्रिज में रख दिया जाए। कुछ खाने ऐसे होते हैं जिनको पकाकर फ्रिज में रखना खतरनाक हो सकता है। सबसे पहले नंबर पर है चावल। चावल को पकाकर ज्यादा देर फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि चावल को पकाकर ज्यादा देर फ्रिज में रखने से इसमें एक बैक्टीरिया पैदा होता है जिसको हम बैसिलस सीरस बोलते हैं। ये बैक्टीरिया फूड पॉइजनिंग का सबब बनता है। दूसरे नंबर पर है आलू। आलू को पकाकर ज्यादा देर फ्रिज में रखने से एक खास किस्म का बैक्टीरिया पैदा होता है जिसे हम क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनियम कहते हैं, जो एक खतरनाक किस्म का टॉक्सिन है। तीसरे नंबर पर है पालक। पकी हुई पालक को फ्रिज में रखकर दोबारा गर्म करने से इसमें मौजूद नाइट्रेट्स नाइट्राइट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, जो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह है। चौथे नंबर पर है अंडे। पके हुए अंडों को फ्रिज में रखने से एक खास किस्म का बैक्टीरिया बढ़ने का खतरा होता है जिसको हम साल्मोनेला कहते हैं, जो मैदे के मसाइल पैदा करता है। सेहतमंद जिंदगी गुजारने के लिए ज्यादा से ज्यादा वर्जिश करें, मुनासिब खुराक का इस्तेमाल करें और सेहतमंद जिंदगी का मजा लें। फॉलो अस फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। थैंक यू।